ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। IGS ਦੇ ਡਿਜੀਟਲ ਪਲੈਟਫਾਰਮ ਤੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਗੁਰ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦੇ ਲਈ ਜੁੜ ਬੈਠੇ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਅੱਜ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਆਪ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦਾ ਸੁਭਾਗ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਇਆ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ। ਸੰਸਾਰ ਦੀਵਾਲੀ ਮਨਾਉਂਦਾ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਕਾ ਸਿੱਖ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਮਨਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਕੀ ਹੈ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ, ਇਸ ਦੇ ਪਿਛੋਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ, ਕਿਹੜੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਹਰ ਸਾਲ ਮਨਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਦੀਵਾਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਪਿਛੋਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਤਿਹਾਸਕਾਰਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਦੀਵਾਲੀ ਦਾ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸੰਬੰਧ ਜੁੜਿਆ ਉਹ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸਮੇਂ ਜੁੜਿਆ। ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਦੋ ਦਿਹਾੜੇ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਲਈ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਸਨ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਦੂਰ ਦੁਰਾਡੇ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਥਾਪਿਤ ਕੀਤੇ ਸੀ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੰਜੀਆਂ ਸਥਾਪਿਤ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ, ਉਹ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਸੰਗਤਾਂ ਤੋਂ ਜੋ ਦਸਵੰਧ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਜੋ ਭੇਟਾਂ ਆਉਂਦੀ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਇਕੱਤਰ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੋ ਦਿਹਾੜਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੂਰ ਦੁਰਾਡਿਓਂ ਗੁਰੂ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚਦੇ ਸਨ। ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਅਤੇ ਦੀਵਾਲੀ ਦਾ ਇਹ ਦੋ ਦਿਨ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਕੀਤੇ ਸਨ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਵਾਲੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੰਬੰਧ ਹੈ ਉਹ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਾਚੀਨ ਹੈ, ਪੁਰਾਣਾ। ਪਰ ਦੀਵਾਲੀ ਨੂੰ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੋਂ ਮਨਾਇਆ ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ, ਇਸ ਦੇ ਪਿਛੋਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਈਏ, ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਈਏ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਇਸ ਦਿਨ ਗਵਾਲੀਅਰ ਦੇ ਕਿਲੇ ਤੋਂ ਰਿਹਾਅ ਹੋ ਕੇ ਆਏ ਸਨ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਗਵਾਲੀਅਰ ਦੇ ਕਿਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਦ ਕਿਉਂ ਹੋਏ? ਸੰਗਤ ਜੀ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਪੰਚਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦੀ ਹੋਈ, ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰਤਗੱਦੀ 'ਤੇ ਵਿਰਾਜਮਾਨ ਹੋਏ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਮਰ 11 ਸਾਲ ਸੀ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਨਿਸ਼ਚਾ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਸ਼ਸਤਰਬੱਧ ਕਰਨਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਾਹੀ ਲਿਬਾਸ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ, ਸੋਹਣੀ ਕਲਗੀ ਲਗਾਈ, ਔਰ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੋ ਕਿਰਪਾਨਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਧਾਰਨ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣ। ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਨੇ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਦੋ ਕਿਰਪਾਨਾਂ ਪਹਿਨਾਈਆਂ, ਇੱਕ ਮੀਰੀ ਦੀ ਅਤੇ ਇੱਕ ਪੀਰੀ ਦੀ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਲਗੀ ਸਜਾ ਕੇ ਕਿਰਪਾਨਾਂ ਧਾਰਨ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਪੰਥ ਦਾ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਤਖ਼ਤ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਅਕਾਲ ਬੁੰਗਾ। ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ, ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਇਹ ਅਕਾਲ ਬੁੰਗਾ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ। ਔਰ ਇਹ ਅਕਾਲ ਬੁੰਗਾ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਤਖ਼ਤ ਤੋਂ ਵੀ ਉੱਚਾ ਸੀ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਇਸ ਤਖ਼ਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਝਗੜੇ ਸਨ, ਉਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਦੁਖੀ ਸਨ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਸਨ, ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਫਰਿਆਦੀ ਹੁੰਦੇ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਝਗੜਿਆਂ ਦਾ ਨਿਪਟਾਰਾ ਕਰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਨੂੰ ਨਿਵਰਤ ਕਰਦੇ। ਔਰ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਇੱਕ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਂ ਰਵਾਇਤ ਆਰੰਭ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ। ਪਹਿਲਾ ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਨਾਮ, ਔਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ 2200 ਘੋੜਸਵਾਰਾਂ ਦੀ ਫੌਜ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਹੁਕਮਨਾਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਕਿ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੁਰੂ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾਇਆ ਭੇਟ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਰਸਦ ਭੇਟ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਉੱਥੇ ਚੰਗੀ ਨਸਲ ਦੇ ਘੋੜੇ ਅਤੇ ਤਗੜੀਆਂ ਜਵਾਨੀਆਂ ਔਰ ਵਧੀਆ ਕਿਸਮ ਦੇ ਸ਼ਸਤਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਭੇਟ ਕਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਇੱਕ ਹੁਕਮਨਾਮਾ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਜਾਰੀ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਚੰਗੇ ਚੰਗੇ ਜਵਾਨ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੱਗੇ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰਨ ਲੱਗੇ। ਵਧੀਆ ਨਸਲ ਦੇ ਘੋੜੇ ਔਰ ਬਿਹਤਰੀਨ ਸ਼ਸਤਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੇ। 2200 ਘੋੜਸਵਾਰਾਂ ਦੀ ਫੌਜ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈ। ਹੁਣ ਦੁਸ਼ਮਣ ਜ਼ਾਲਮ ਮੁਗਲ ਬਾਦਸ਼ਾਹ, ਜਿਸ ਨੇ ਪੰਚਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਬੇਅੰਤ ਤਸੀਹੇ ਦੇ ਕੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਹ ਘਬਰਾ ਗਿਆ, ਡਰ ਗਿਆ ਕਿ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਪੁੱਤਰ ਹੈ ਉਹ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰੇਗਾ, ਅਟੈਕ ਕਰੇਗਾ। ਹੁਣ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਇਹ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਗਵਾਲੀਅਰ ਦੇ ਕਿਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਜਹਾਂਗੀਰ ਸੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜੋ ਵੀ ਉਸ ਸਮੇਂ
मुगल दरबार के खिलाफ जां मुगल दरबार के किसी भी ऑर्डर नूं नहीं सी मनदा उसनों कैद कर लिता जांदा सी और कैद किया जाता सी ग्वालियर के किले के पहाड़ी इलाका सी ना उतों कोई छेती निकल सकता सी बाहर तो ना ही उतों कोई भजन का कोई रस्ता सी। संगत जी इत्थे एक चीज़ होर तुहाडे नाल मैं जानकारी सांझी करा ब्रह्म ज्ञानी बाबा बुढ़ा जी जो एक महान योद्धे भी होए ने जिन्होंने तीन गुरु साहिबान शस्त्र विद्या भी सिखलाई। बाबा बुढ़ा जी तो भाई गुरदास जी जिन्हों दी वारां नूं श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज की कुंजी कहा गया उस वेले पंथ की जिहड़ी वागडोर सी ये इन्हां दोनों गुरु के सिखां दे इन्हां दोनों विद्वानों के कोल सी। गुरु साहिब जी की एबसेंस के उन्हां दी गैरहाजरी के सिख पंथ की अगवाई भाई गुरदास भाई बाबा बुढ़ा जी ने की। बाबा बुढ़ा जी जदों भी बेबल हुंदे दर्शनां दी तांग उठदी ना तां इह ग्वालियर पहुँचदे जांदे किदां संगतां नूं नाल लै के कीर्तन करदे हुए ढोलकियां छैणियां दे नाल जिस नूं चौंकी कहा गया और ग्वालियर दे किले दी कीर्तन करदे हुए परिक्रमा करके चौंकी करदे वापस आउंदे। अज भी अकाल तख्त साहिब दे बाहर अकाल तख्त साहिब विच सचखंड श्री हरिमंदर साहिब दे बाहर परिक्रमा दे विच चौंकी हुंदी है। ये चौंकी उदों तो चली ये चौंकी की रिवायत गुरु साहब गुरु हरगोबिंद साहब महाराज ग्वालियर के किले के कैद जहांगीर की कैद के जहांगीर सोच रहा है कि इस तरह हूँ कैद के इन्हों असी अपनी जो भी गल है वह मनवा सकते हैं पर गुरु साहब चढ़ती कला के उस अकाल पुरख परमात्मा के सिमरन के नाल बंदगी दे नाल जुड़े हुए जिस वेले एहसास होया जहांगीर नूं ये गलती की है कि उस परमात्मा के इस भगत को उस प्यारे नूं नाम जपण वाले नूं असी कैद किया होया तो उसने गुरु साहब जी नूं रिहा करन दा मन बनाया पर गुरु साहब ने कहा गुरु हरगोबिंद साहिब महाराज ने क्योंकि किले के अंदर होर भी बड़े सारे राजे कैद सन जिहड़े बेकसूर सन जिन्हां दा कोई कसूर नहीं सी। गुरु साहब ने कहा असी कल्ले बाहर नहीं जावांगे ये जिहड़े राजे ने ये भी नाल जाणगे तां गुरु साहब जी दे अगे शर्त रखी गई कि जिन्ने राजे तुहाडे चोले दीआं कलियां किनारियां पकड़ के चले जाणगे बाहर उहनां नूं असीं आजाद कर दांगे। गुरु साहब जी ने फिर सेवकां नूं कहा कि एक चोला तैयार करो जिहदे विच 52 कलियां जिहड़ियां ने उह तैयार कीतीआं जां लगाईआं जाण। गुरु साहब जी ने वह चोला पहनिया 52 कलियां वाला और राजे जिहड़े ने गुरु साहब जी दे चोले दीआं कलियां जिहड़ियां ने उह पकड़ के बाहर आए। संगत जी मैं दस दिया कि जिहड़े पहाड़ी राजे होए ने जिन्हां दा गुरु गोबिंद सिंह महाराज के नाल भी जंग चलता रहा इन्हां पहाड़ी राजां दे विच उस वेले जिहड़े 52 गुरु साहिब जी दे चोले दीआं कलियां पकड़ के राजे निकले सी ना उन्हां दे विचों भी कुछ हैगे सन जिहड़े गुरु साहिब जी नूं पिट दिखा गए सन। कुछ जिहड़े सन गुरु साहिब जी लई समर्पित सन पर कुछ जिहड़े सन उह गुरु साहिब जी दे अगेंस्ट हो के लड़े भी मगरों परोपकारी धन धन साहब श्री गुरु हरगोबिंद साहब महाराज ने इन्हों राजियों नूं रिहा कराया और इतिहासकार दसते ने कि जिस वेले गुरु साहब जी अमृतसर साहब पहुँचे तो बाबा बुढ़ा जी के मन के जो चाह से जो वलवले से जो खुशी से उन्होंने उस खुशी नूं प्रगट करन दे लई संगतां नूं कहा कि देसी घ्यो दे दीवे बालो देसी घ्यो दे दीवे जगाए गए खुशियां मनाईया गई गुरु साहब जी के आमद दियां ते गुरु साहब जी नूं उस वेले एक एडजेक्टिव एक विशेषण दिता गया संगतां वल्लों दाता बंदी छोड़। गुरु हरगोबिंद साहिब महाराज नूं पुरख भारी कहा जाता है दल भंजन सूरमा कहा जाता है बड जोधा कहा जाता है परोपकारी कहा जाता है मीरी पीरी दे मालक कहा जाता है ते नाल उन्हां दे एक होर लकब जुड़िया उसी बंदी छोड़ दाता। ते इस दिन तो बंदी छोड़ दिवस जिहड़ा है वो सचखंड श्री हरिमंदर साहब अमृतसर साहब विखे मनाया जाण लगा। वो गल वक्री है कि गुरु साहब धन गुरु हरगोबिंद साहब महाराज न उस वेले की हुकूमत के नाल चार जंगा लड़नियां पईयां जिहड़ियां चारे गुरु साहब ने जित्तियां पर हालात देखते हुए गुरु साहब जी ने अमृतसर साहब छड़िया और कीरतपुर साहब विखे जाके टिकाणा किया। उस दौरान ये परंपरा जिहड़ी है हर साल दीवे जगाउण दी बंदी छोड़ दिवस मनाउण दी ये रेगुलर नहीं हो सकी क्योंकि गुरु साहब उत्थे नहीं सन उस वेले पर दिवाली का इस बंदी छोड़ दिवस का सिख पंथ के नाल बड़ा लंबा इतिहास जुड़िया। असी गल करते हैं भाई मनी सिंह जी की
जिस वेले धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज ने भाई साहब भाई मनी सिंह जी ने श्री हरिमंदर साहब अमृतसर साहब का मुख ग्रंथी थापिया और उत्थे जाके जो मर्यादा का कांड हो रहा सी उस मर्यादा को ठीक करने के लिए जिम्मेवारी लाई तो भाई मनी सिंह जी ने अमृतसर साहब विखे सरबत खालसा बुलाया। वो दिन कहड़ा सी? दिवाली का। हुकूमत दे नाल गल करके और टैक्स दे के बकायदा, क्योंकि उस वेले जो हुकूमत का जोर सी ते जो भी काम हुंदा सी सरकार की परमिशन तो बिना नहीं हुंदा सी, सरकार को परमिशन लई बकायदा उहदा टैक्स जिहड़ा देना नियत कीता, पर हुकूमत दे मन दे विच कुछ होर सी। इधर भाई साहब भाई मनी सिंह जी ने सरबत खालसा बुलाया दिवाली वाले दिन, उधर हुकूमत इस पासों तैयार हो रही सी कि सारे सिख थां इकट्ठे होणगे और असीं इहनां उत्ते हमला करके इहनां दा जानी माली नुकसान करांगे। जिस वेले भाई मनी सिंह जी नूं पता लग्गिया उन्होंने सरबत खालसा को कैंसल कर दिता। इस करके भाई मनी सिंह जी की शहीदी हुई सी। हुकूमत जिहड़ी सी ओह हुण टैक्स मंग रही सी, जिहड़ा पैसा जिहड़ा टैक्स देना भाई मनी सिंह जी ने वादा किया सी हुकूमत दे नाल, उस बहाने दे विच भाई साहब भाई मनी सिंह जी नूं लाहौर कैद किया गया, फिर उन्होंने शहीद किया गया। इस तों अगे चलीए धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज का समा। जिस वेले धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज ज्योति जोत समाए, बाबा बंदा सिंह बहादुर सूबा सरहद नवाब वजीर खान का उस सारा जालम राज मलिया मेट करके पहला खालसा राज स्थापित करते हैं। पहला खालसा राज स्थापित करन दे बाद बाबा बंदा सिंह बहादुर ने सरबत खालसा बुलाया। दिन पता केड़ा सी? दिवाली का। चलो दिवाली का जिहड़ा संबंध है बंदी छोड़ दिवस का संबंध सिख पंथ के नाल बहुत पुराना है, बहुत लंबेरा है। इस तो अगे चलीए खालसा राज स्थापित होया 1801 दे विच महाराजा रणजीत सिंह दे समय। महाराजा रणजीत सिंह ने दिवाली वाले दिन एक दिवाली मेले का आयोजन करना शुरू किया और यह मेला 10 दिन चलता सी। अमृतसर साहब की पवित्र धरती के उत्ते सचखंड श्री हरिमंदर साहब दे विच इन्नियां रौनकां लगदियां सन और ये रौनकां ये 10 दिन चलियां और उस दिन तो जदों पहली बार महाराजा रणजीत सिंह ने दिवाली के मेले का आयोजन किया बंदी छोड़ दिवस के रूप के विच, उदों ये मेला जिहड़ा इदां भखिया ते जिहड़े विद्वान सन जां जिहड़े लोग सन उन्होंने एक कहावत बना ली, दाल रोटी घर दी दिवाली अमृतसर दी। इस तरह अमृतसर दी ये दिवाली जिहड़ी है मशहूर हुई। बंदी छोड़ दिवस अज भी सचखंड श्री हरिमंदर साहब और श्री अकाल तख्त साहब उत्ते बड़े वड्डे पद्धर ते मनाया जाता है। दीपमाला की जाती है, देसी घ्यो दे दीवे बाले जाते हैं और आतिशबाजी भी की जाती है। इस तो अलावा श्री अकाल तख्त साहब तो बंदी छोड़ दिवस के दिन स्पैशल कीर्तन दरबार आयोजित करके उतों सरबत खालसे के नाम संदेश भी जारी किए जाते हैं। संगत जी, ये जेडे दिन ने कुछ खास इतिहासिक इन्हों का अपना महत्व है। ये दिन साढ़े गुरु महाराज के समय तो चले आ रहे हैं, असी किसी भी होर भुलेखे दे विच जां किसी बहस विच ना पै के असी कोई भी दिन है भावें गुरबाणी कहती है महादिवस मूरत भले जिसको नदर करे नानक मंगे दस दान कृपा करो हरे, ये सारे दिन चंगे ने वधिया ने उत्तम ने, पर जदों ये कोई खास दिन होंदे ने ना उचेचे तौर पर संगतां दूर दुराडियों पहुँचदियां ने और संगतां दा इकट्ठ हुंदा है, आपसी प्यार आपसी भाईचारा वधदा है और असी इस तरह इकट्ठे होकर एक दूजे के नाल सांझ पा के गुरु की गल करते हैं, गुरु इतिहास की गल करते हैं, गुरबाणी की गल करते हैं। इस तरह इन्हां दिहाड़ियां नूं असी मनाईए, अपने इतिहास नूं चेते करिए, क्योंकि ये बहुत जरूरी है, क्योंकि असी जेकर अपने इतिहास भुल जावांगे तो असी रुल जावांगे। इतिहास नूं संभालिए, अवेयर होइए, आप भी पढ़िए समझिए, एक दूजे नूं दसीए और आने वाली अपनी पनीरी दे नाल जरूर ये गल्लां एक इतिहास असी सांझा करिए। अकाल पुरख इतिहास की गल करदे आं, गुरबाणी की गल करदे आं, बेअंत प्रकार दीआं भुल्लां गलतियां त्रुटियां होईआं होणगीआं। आप सारिआं नूं दिवाली दीआं वधाईआं दिंदे होए मैं आप सारिआं तों खिमा दा जाचक हाँ। गुरु साहिब कृपा करन, बंदी छोड़ दिवस दिवाली दीआं आप सारिआं नूं बेअंत वधाईआं। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।